नमस्ते किसान साथियों। फार्म खाली होते हुए अगर आप नहीं कर रहे हैं तो अगला जो बैच आपका जो पड़ने वाला है वो पूर्ण रूप से नुकसान होना तय है। पहली चीज़ अक्सर लोग क्या करते हैं कि बैच खाली होने के बाद लोग इस डिंकर जिसमें बच्चा पानी शुद्ध पानी पीता है इसकी साफ सफाई पर पूरा फोकस नहीं करते हैं। दूसरी चीज़ें हैं वो है आपका फीडर। फीडर में लोग क्या करते हैं कि सिर्फ इसको पोछा मार के थोड़ा बहुत साफ सफाई करके छोड़ देते हैं। ऐसा कभी भी ना करें। पूर्ण रूप से इसको केमिकल से दोनों को, फीडर को और डिंकर को, दोनों को केमिकल से साफ करें, उसको धूप में सुखाएं, तभी जाके अगले बैच में इसका इस्तेमाल करें। धन्यवाद।